नमस्कार दोस्तों, सेल्फ स्टडी यूट्यूब चैनल आपका एक बार फिर से स्वागत करता है। दोस्तों, आज हम इस वीडियो के अंदर देखने वाले हैं कि जो आपकी सीआईएसएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल की 2019 की 429 पोस्ट पर भर्ती प्रक्रिया चली हुई थी, अब वो दोबारा से दोस्तों उसमें री-पीएसटी के लिए आपको बुलाया गया है। इस भर्ती के अंदर दोस्तों आपको कितना समय देना होगा या आपको कितना वेट करना होगा, या दोस्तों भर्ती प्रक्रिया आपकी कब तक पूरी होगी, एग्जाम आपका कब होगा, सभी बातें इस वीडियो के अंदर आपको दी जाएगी और समझाई जाएगी। तो वीडियो को अच्छे से और ध्यान से देखिएगा। चलिए शुरू करते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, सेल्फ स्टडी यूट्यूब चैनल आपका एक बार फिर से स्वागत करता है। दोस्तों, जैसा कि हमने आपको बताया कि इस वीडियो के अंदर आपको सीआईएसएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल 429 पदों पर जो भर्ती है, जो कि 2019 से लंबित पड़ी हुई है, अब जाकर कहीं दोस्तों इसमें दोबारा से पीएसटी के बारे में नोटिफिकेशन जारी करा गया है और उसमें आपके एडमिट कार्ड वगैरह सभी इशू किए गए हैं। मैंने आपको बताया था कि जो आपके एक इन्होंने टाइम ड्यूरेशन दिया है कि जिन बच्चों का यहाँ इस तारीख से लेकर इस तारीख के बीच, उस नोटिफिकेशन में साफ साफ बताया गया है कि जिनका इसके बीच में आपका पहले फिजिकल या पीएसटी हुआ था दोस्तों, उन्हीं लोगों का दोबारा पीएसटी होगा और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। बाकी दोस्तों सभी कैंडिडेट का डॉक्यूमेंट पीएसटी वेरिफिकेशन नहीं होने वाला है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। बाकी दोस्तों अब आपके मन में सवाल होगा कि लगभग आपका इसमें एग्जाम कब तक कंडक्ट कराया जाएगा। मैं आपको बता दूं दोस्तों, 1 महीने तक तो अभी ये आपके जो री पीएसटी जिन कैंडिडेट के होने हैं और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होना है, अभी तो 1 महीना वो चलेंगे। उसके दोस्तों 2-3 महीने के बाद आपका एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जाएगा। लेकिन इसमें आपके पास ज़्यादा समय नहीं है, लगभग 3 से 4 महीने का समय आपको यहाँ पर मिल जाता है। ठीक है, तो 3 से 4 महीने दोस्तों आपके लिए बहुत है। यदि आप तैयारी में पहले से ही लगे हुए हैं या आपने तैयारी बंद भी कर दी थी, तो दोस्तों दोबारा से आप ये कवर कर सकते हैं। 3-4 महीने काफ़ी ज़्यादा होते हैं रिवीजन के लिए। या आप दोस्तों जीरो से भी अगर स्टार्ट करेंगे तो जीरो से भी आप 100% पर कवर कर सकते हैं, ये बात आपको ध्यान रखनी है। तो लगभग आपका अक्टूबर या दोस्तों नवंबर, इस बीच, ठीक है, 15-20 दिन ऊपर या नीचे, इस बीच में आपका एग्ज़ाम ले लिया जाएगा। ये बात आपको ध्यान रखनी होगी। एग्ज़ाम के अंदर क्या पूछा जाएगा वो आपको पता होगा। 100 नंबर का आपका एग्ज़ाम है। 100 नंबर के एग्ज़ाम के अंदर दोस्तों आपको 100 ही सवाल देखने को मिलेंगे, जो कि 1 नंबर का एक प्रश्न होगा। ठीक है, 25-25 के 4 भाग बनाए गए हैं। ठीक है, जिसमें आपका हिंदी या इंग्लिश 25 नंबर की, ठीक है, रीजनिंग आपकी 25 नंबर की, मैथ आपका 25 नंबर का, ठीक है, जीके का जो पोर्शन है आपका वो 25 नंबर का। जीके के अंदर दोस्तों मैं आपको बता दूं, जीके आपको इसमें जो करंट अफेयर वगैरह की आपको तैयारी करनी है वो लास्ट 6 महीने की आप देखिएगा। ठीक है, उससे पहले की आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है। लास्ट 6 महीने की जीके करंट अफेयर के अंदर आपको काफ़ी ज़्यादा मदद करेगी, तो ये बात आप ध्यान रखिएगा। बाकी दोस्तों जो इसमें मैथ आने वाला है वो आपका बेसिक मैथ आएगा, एडवांस मैथ इसके अंदर आपको देखने को नहीं मिलेगा। कभी आप एडवांस के चक्कर में पड़े रहे, अपना बेसिक मैथ जो होगा उसका कंसेप्ट क्लियर रखिए, यहाँ से आपको बहुत ज़्यादा मदद मिल जाएगी। ठीक है दोस्तों, बाकी यदि आप हिंदी ग्रामर करना चाहते हैं तो हिंदी ग्रामर की तैयारी कीजिए। यदि आपको इंग्लिश ग्रामर करना है या आपकी इंग्लिश अच्छी है तो दोस्तों इंग्लिश ग्रामर की तैयारी कीजिए। इनमें से कोई एक आपको 25 नंबर का पोर्शन करना होगा। नेगेटिव मार्किंग इसके अंदर आपकी नहीं होने वाली है। और दोस्तों लगभग 99% आपका पेपर ये ऑफलाइन ही होगा, क्योंकि ऑनलाइन का तो कोई मतलब यहाँ पर बनता ही नहीं। ठीक है, ये बात आपको ध्यान रखनी होगी। फिर मैं आपको बता दूं दोस्तों, जैसे ही अक्टूबर या नवंबर में आपका ये एग्ज़ाम कंडक्ट करा लिया जाएगा, उसके दोस्तों 1 से 1.5 महीने के बाद तुरंत आपको टाइपिंग के लिए सॉर्ट आउट कर लिया जाएगा। टाइपिंग आपकी क्लियर होते ही आपका मेडिकल 1-1.5 महीने के बाद। ठीक है, तो ये भर्ती प्रक्रिया पूरी करने में लगभग आपको क्या होगा कि अप्रैल या मई में आपको ज्वाइनिंग ये लोग करा देंगे। ठीक है, आपके पास एग्ज़ाम के लिए लगभग 3 से 4 महीने पड़े हुए हैं। इसमें आप अपनी अच्छे से तैयारी करिए। बाकी मेडिकल के बारे में कोई जानकारी आपको चाहिए, हमारे चैनल पर वीडियो है, वहां जाकर आप अच्छे से सारी डिटेल देख सकते हैं। टाइपिंग इसमें किस तरीके से होने वाली है, 25 वर्ड पर मिनट हिंदी के लिए है, 30 वर्ड पर मिनट इंग्लिश के लिए है। ठीक है,
ये बात आप ध्यान रखिए। पूरी टाइपिंग के बारे में अगर आपको जानकारी चाहिए, बैक स्पेस कैसे चलेगा कैसे नहीं चलेगा, वो वीडियो भी हमारे चैनल पर अवेलेबल है। मैं प्ले लिस्ट में आपको दे भी दूंगा, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आपको वीडियो अवेलेबल करा दूंगा, वहाँ से आप जाकर उस वीडियो को अच्छे से समझ सकते हैं। ठीक है दोस्तों, बाकी डॉक्टरी में क्या होने वाला है, मेडिकल किस तरीके से लिया जाता है, ठीक है, इस बारे में भी हमने आपको काफ़ी ज़्यादा जानकारी पहले से ही अवेलेबल कराई हुई है। वहाँ से भी आप अच्छे से समझ सकते हैं कि मेडिकल किस तरीके का और किस लेवल का मेडिकल आपका होने वाला है। और किसी प्रकार की यदि आपको जानकारी चाहिए तो दोस्तों आप हमारे चैनल के साथ बने रहिए या हमें कमेंट करिए। रिटन एग्जाम की तैयारी के लिए आपको प्रैक्टिस सेट वगैरह चाहिए तो हमने पहले से ही आपको दोस्तों प्रैक्टिस सेट अवेलेबल कराए हुए हैं, जिसमें से 15 से 20 प्रैक्टिस सेट हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में दिए जा चुके हैं। आप वहां से उनकी प्रैक्टिस करिए, पीडीएफ डाउनलोड करिए, उनके प्रिंट निकालिए, ऐसे कर लीजिए या कंप्यूटर पर कर लीजिए, किसी भी तरीके से प्रैक्टिस आप कर सकते हैं। बाकी करंट अफेयर में आपको बता दूं दोस्तों, करंट अफेयर हम आपको अवेलेबल कराने की पूरी कोशिश करेंगे, और जो भी सीआईएसएफ के लिए आपके दोस्तों जीके में हेल्प होगी या क्वेश्चंस इंपोर्टेंट हो गए, वो सभी बातें, वो सभी जानकारी, वो सभी डाटा हम आपको समय समय पर उपलब्ध कराते रहेंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, ताकि जिसको जानकारी सीआईएसएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल के बारे में नहीं है तो सेल्फ स्टडी के माध्यम से वो जानकारी उस तक पहुंच सके। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, और दोस्तों वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबा लीजिए, ताकि हम कोई भी नई वीडियो अगर सीआईएसएफ एग्जाम से रिलेटेड या सीआईएसएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल की भर्ती से रिलेटेड वीडियो अपलोड करते हैं तो तुरंत आपको नोटिफिकेशन के माध्यम से पता लग जाए। ठीक है दोस्तों, उम्मीद है वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। चैनल को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें, और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। धन्यवाद। आपका अपना सेल्फ स्टडी यूट्यूब चैनल।